देखिए, जैसे आपका फ़ोन वीवो वाई 5G है, तो आपके लिए मैं बताता हूँ। जैसे आपके फ़ोन में 2 साउंड हैं और एक एक साउंड चल रहा है, दूसरा साउंड नहीं चल रहा है, तो उसके लिए क्या करना होगा? पहले आप सेटिंग में जाइए। सेटिंग में जाने के बाद सुलभता होता है ना जो, इधर आइए। इधर आने के बाद इधर नीचे वाले ऑप्शन पे सुलभता पे टैप करिए। इधर आने के बाद ये ऑडियो सेटिंग जो लिखा है, ऑडियो में बदलाव करने वाली सेटिंग, इस पर टैप करिए और ये मोनो ऑडियो चालू करिए। ऑडियो बैलेंस करने के लिए इसको दाएं बाएं करके इधर बीच में छोड़ दीजिए, तो आपके दोनों साउंड आप में आवाज़ आने लगेगी। धन्यवाद।